अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। तो मैं आज आपको बताऊंगा कि आप किस तरह अपने कंप्यूटर के अंदर प्रोसेसर को चेंज कर सकते हैं। तो ये देखें, हमारे पास एक प्रोसेसर मौजूद है। तो सबसे पहले हम इसका अपने कंप्यूटर का केस खोलेंगे, और ये केस के ऊपर एक जो फ़ैन है जो इसे ठंडा करने के लिए होता है, उसकी आपने क्लिप खोलनी है। और क्लिप खोलने के बाद आपने उसको ऊपर से उठा लेना है, जैसे कि आप देख रहे हैं। अच्छा जी, हम इसको ऐसे प्रेस करेंगे नीचे से, और यहाँ से इसकी एक वायर भी साथ कनेक्ट होगी और जो मदरबोर्ड के साथ होगी, और उसको भी आपने साथ ही हटा लेना है। तो ये देखें वायर, और हमने ये देखें वायर हटा ली और ये हटा गया। अच्छा जी, अब प्रोसेसर जो हमारे पास मौजूद है, उसकी जो पिनों वाली साइड है उसको नीचे यहाँ पे आपने एडजस्ट करना है। जो आपको यहाँ पे वाइट तरह का छोटा सा बोर्ड नज़र आ रहा है फ़ैन के नीचे, तो पिनों वाली साइड को उधर रखना है और इसको आराम से एहतियात से लगाना है, क्योंकि अगर पिनें हिल जाएं तो ये तमाम जो आपका प्रोसेसर है ये ख़राब हो सकता है। तो इसको वहाँ पे थोड़ा सा एडजस्ट करके दबा देना है। और ये देखें यहाँ पे इस साइड पे आपके पास ये निशान होगा, और उसको आपने उसके साथ मैच करके ये जो ऊपर डार्ट वगैरह है तो उसको आपने वहीं पे लगाना है। अच्छा जी, लगाने के बाद आपने इसका जो क्लिप है उसको बंद कर देना है। और क्लिप को बंद करने के बाद आपने उसी तरह ये जो फ़ैन है इसको ऊपर रख देना है, ताकि इसको ठंडक मिलती रहे, क्योंकि जब प्रोसेसर वर्क करता है तो बहुत ज़्यादा हीटअप हो जाता है। अच्छा जी, इसको आपने उसी तरह वहाँ पे आराम से एडजस्ट करना है, और इसकी जो क्लिप्स हैं उनको उसी तरह आपने दबा के और बंद कर देने हैं। और जो इसकी फ़ैन की मदरबोर्ड वाली पावर वाली जो केबल है उसको आपने लाजमी लगाना है, ताकि फ़ैन चलता रहे, क्योंकि वो मदरबोर्ड से पावर ले रहा होता है। अच्छा जी, यहाँ पे हमने इसको रख कर और ऊपर से हमने इसको पक्का बंद कर देना है। अच्छा जी, ये आप के तमाम जितने भी आपके सिस्टम्स हैं उनके अंदर इस तरह का बिल्कुल सेम ही होता है फ़िलहाल तो। और इंशाल्लाह हम किसी नेक्स्ट वीडियो के अंदर आपको लैपटॉप का करने सिखाएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। थैंक्स फॉर वाचिंग दिस वीडियो फ्रेंड्स। आईटी लर्निंग टूल्स को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पे क्लिक करें ताकि नए लेटेस्ट आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहें। इस वीडियो को लाइक करें अगर आपको पसंद आई है, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ ताकि उनकी भी हेल्प हो, और कमेंट करें अगर कोई बात समझ नहीं आई या पूछनी है तो। मिलते हैं इसी तरह की नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।